गाइस भाई तो सो रहा है यार, कुछ तो है यार, किसी की नहीं। जय भोलेनाथ। किसी का ठीक है, जिसको जो थोड़ी बहुत ठंड लगेगी, इससे बढ़िया अपना काम हो जाएगा। अगर ज़्यादा ठंड लगेगी तो क्या करेंगे भाई, आज की चैलेंज वीडियो काफ़ी कठिन होने वाली भाई, हार्ड वाली, वो भी जम्मू कश्मीर में। रात को गाड़ी में रुक दो। अब एक चैलेंज करते हैं दोनों भाई मिलकर कि रात को हम दोनों भाई गाड़ी के अंदर ही रहेंगे। ठंड हो रही है बहुत ज़्यादा, और हम या तो आज अपनी कैंपिंग हो गई या फिर आज हमें गाड़ी में ही सोना पड़ेगा, कह नहीं सकते। कोई नहीं, चलो। और हमें गाइस कहीं लोकेशन नहीं मिली अच्छी, तो भाई साहब अभी हम जा रहे हैं कम से कम कारगिल से 30 किलोमीटर आगे, वहाँ पे। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई कैंपिंग वीडियो में। दोस्तों फिर से एक लोकेशन के लिए निकल चुका है गाइस। इस टाइम हम कारगिल को पार कर चुके हैं। लास्ट टाइम जब हम रुके थे जंस्कार रुके थे और कैंपिंग कर रहे थे, तो जंस्कार से जो आपका कारगिल है कम से कम 260 किलोमीटर, उसको भी हम पार कर चुके हैं। और हमें गाइस कहीं लोकेशन नहीं मिली अच्छी, तो भाई साहब अभी हम जा रहे हैं कम से कम कारगिल से 30 किलोमीटर आगे, वहाँ पे शायद हमें कोई ग्राउंड मिल जाए रोड साइड किनारे या कहीं भी रिवर साइड, तो वहीं अपनी कैंपिंग करेंगे। काफ़ी लेट हो चुके हैं, अभी जो टाइम हो रहा है गाइस 7:30 हो रहे हैं। ये देखो गाड़ियों की लाइट भी चल रही है, और ये देखो भाई, देख रहे हो, कुछ व्यू देखो यार, ये देखो। ये गाइस आपका कारगिल को पार करके आपका व्यू पड़ता है, और ये पुल पड़ रहा है सामने। लोकेशन तो भाई साहब यहाँ की, मतलब व्यू तो तगड़े, लेकिन कैंपिंग के लिए लोकेशन नहीं है यार इधर। वो मिलेगी सोनप्रिया के बाद या द्रास के बाद। चलते आगे यार, लोकेशन ढूंढते पहले, क्योंकि बहुत टाइम हो चुका है यार, क्या करें। तो गाइस लोकेशन पर पहुँचेंगे यार, फिर वहाँ पे मिलेंगे, क्योंकि अभी हमें लोकेशन भी काफ़ी ढूंढनी है यार। सही बताऊँ इस टाइम लोकेशन कहीं नहीं मिल पाई हमें, और सारा एरिया थोड़ा सा अलग था, तो कुछ लोकेशन मिली भी तो वहाँ हमें कुछ ठीक नहीं लगा, तो इसलिए हम आगे निकल पड़े यार। या तो आज अपनी कैंपिंग हो गई या फिर आज हमें गाड़ी में ही सोना पड़ेगा, कह नहीं सकते। कोई नहीं, चलो चलते यार, खाना तो बनाना पड़ेगा ही ना। चलो जी, पहुँचते यार आगे। तो गाइस फाइनली भाई लोकेशन ढूंढते ढूंढते परेशान हो चुके हैं, लोकेशन नहीं मिली है, और रात काफ़ी हो चुकी है भाई, बज चुके हैं 9। और भाई जब अंधेर हो जाएगा तो लोकेशन तो मिलेगी नहीं, रोड ही रोड दिखेगा, साइड में क्या है क्या नहीं कुछ भी पता नहीं लगेगी। अब हम दोनों का भाई लोगों का, हम दोनों का क्या प्लान है भाई, रात को गाड़ी में रुक दो। अब एक चैलेंज करते हैं दोनों भाई मिलकर कि रात को हम दोनों भाई गाड़ी के अंदर ही रहेंगे। ठंड हो रही है बहुत ज़्यादा, और हमारे पास ये स्लीपिंग बैग पड़ा हुआ है, ये रहा यहाँ पे, आप पीछे देख रहे होंगे, ये रहा स्लीपिंग बैग, पूरी गाड़ी लोडेड है। और भाई हम रहेंगे गाड़ी के अंदर ही। और खाने की बात करूँ, खाने के भाई तो खाएंगे, खाना वाना खाएंगे, क्योंकि हमने सुबह चावल बनाए थे कुछ, ठीक है, तो वो हमारे पास थोड़े से रखे, वो खाएंगे। कुछ नमकीन वमकीन होते हैं वो खाएंगे, बाकी गाड़ी के अंदर ही सर्वाइव करेंगे। आज हम दोनों के साथ होने वाला है चैलेंज एंड सर्वाइविंग वीडियो इन कार, इनसाइड द कार। सुबह तक कौन टिक पाता, सुबह तक कौन टिक पाता है भाई साहब, क्योंकि गाइस टेंट भी खोल सकते थे हम अपनी गाड़ी के ऊपर का, बट टेंट इसलिए नहीं खोल पा रहे क्योंकि लोकेशन ऐसी नहीं मिली कि जहाँ पे टेंट खोल के साइड में हो जाए। लोकेशन पूरी लोकेशन मिली कि साइड में हम टेंट खोल पाए, क्योंकि रोड साइड है भाई, कोई उड़ा कर चला गया तो बस तो गाड़ी खड़ी है सेफ, वही ठीक है यार। और बारिश देखो यार, बूंद पड़ रही है, देखो बारिश, देखो बारिश पड़ी है गाइस, ये देखो। तो कोई नहीं, आज का चैलेंज वीडियो यही है कि हम गाड़ी के अंदर सरवाइव करेंगे, रुकेंगे, चैलेंज करेंगे और बताएंगे कि भाई हमारे साथ क्या ठंड हो रही है क्या नहीं। और गाइस बता दूं, हमने शीशे, ये वाला शीशा नहीं खोला है, मेरी तरफ का भी शीशा नहीं खोला, सिर्फ ये वाला शीशा खोला है, क्योंकि इसके ऊपर जो ना थोड़ा सा कवर है पीछे, 3 साइड के कवर टूटे हुए, इसका कवर रह रहा है, तो इसी शीशे को हमने नीचे किया है, ताकि
बारिश अंदर नहीं आएगी। अगर ये शीशे खोलेंगे तो बारिश अंदर आ जाएगी। उधर से ऑक्सीजन हमें मिलती रहेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। क्यों भाई जी? बढ़िया। तो देखते हैं। हाँ चलो आगे देखते, कुछ खाते हैं यार, पहले अपने चावल निकालते वो खाते हैं। तो गाइस देखो हमने कुकर यहाँ पे रख दिया है निकाल के, और थोड़े थोड़े चावल हमने ले लिए। ये देखो चावल भाई, और भाई को भी चावल दे दिया है। तो चावल खाते हैं यार, खा ले भाई, खाओ चावल दिखा के खाओ गाइस। ये लो राइस, ये देखो तो चावल खा रहे गाइस। आज की चैलेंज वीडियो काफी कठिन होने वाली भाई, हार्ड वाली, वो भी जम्मू कश्मीर में। अभी हमने क्या पार किया अभी? द्रास यहाँ से मुश्किल से 15 कारगिल पार किया। कारगिल से 30-35 किलोमीटर आ चुके हैं जगह ढूंढते ढूंढते, लेकिन अब हो चुके हैं रात के 9। अब जगह मिलना बहुत मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पे भाई विदाउट नेटवर्क है। विदाउट नेटवर्क यहाँ पे सर्वाइविंग कर रहे हैं हम दोनों भाई। कोई नेटवर्क नहीं है, कुछ नहीं है। अभी हम लगभग सोनप्रयाग से और कारगिल के बीचों बीच है। पानी है? बल्लो बल्लो। चलो गाइस खाना खाते हैं यार पहले। तो गाइस खाना पीना हो चुका है भाई, बढ़िया। हाँ जी, पेट भर गया? बढ़िया। पेट भर गया? भर गया। चलो तो खाना पीना हो चुका है भाई, पेट भी सही है, ठीक है, बढ़िया भर गया, कोई दिक्कत नहीं है। और रही से पेट की कसर पानी कर देगा। आज चैलेंज देखो भाई, बहुत हार्ड होने वाला आज का चैलेंज। क्यों भाई? हार्ड तो है, हार्ड तो है। कर पाएगा? हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। चलो जी आज का चैलेंज भाई कैसे होने वाला है देखते हैं। तो फटाफट तो बने रहो वीडियो में, देखते रहो यार, जो भी हम करते रहेंगे वो बताते रहेंगे आपको। और लाइट हमारी ऑन है, ये अभी बंद करते हैं। तो गाइस ये देखो भाई, हमने कम्बल निकाल लिया, अपने स्लीपिंग बैग के अंदर रखा था। कमर बड़ी मेहनत लगी इसे निकालने में। क्यों भाई? अब ये कम से कम ऊपर तो आ जाएगा ना, थोड़ी बहुत ठंड लगेगी तो इससे जो थोड़ी बहुत ठंड लगेगी इससे बढ़िया अपना काम हो जाएगा। अगर ज़्यादा ठंड लगेगी तो क्या करेंगे भाई? सुननी पड़ेगा, मजबूरी है। तो बताओ क्या करना। अब तो चैलेंज भी ले लिया, अब क्या करना पड़ेगा? अगर चैलेंज नहीं लेते, सर्वाइविंग के लिए नहीं होता, तब तो देखते हैं सारे कुछ और देखते फिर। अब चैलेंज है तो वो फिर तो बस एक काम करना पड़ता, हाँ। गाड़ी स्टार्ट करके आगे निकलते कहीं ना कहीं, जहाँ मिलती जगह 10 किलोमीटर, 100, 20 किलोमीटर, 50 किलोमीटर। चलो अब चैलेंज लिया तो करना तो पड़ेगा। अब चैलेंज लिया है तो गाइस करना तो पड़ेगा। दिक्कत नहीं। चलो तो कमर निकाल लिया हमने। क्यों भाई? स्टार्ट करते हैं चैलेंज। स्टार्ट या स्टार्ट करते, क्या हो चुका है स्टार्ट तो बहुत देर को हो चुका। चलो चलो जी कम्बल ऊपर गिरते हैं यार, तो सही है, कम्बल ऊपर आ गया। मैं हैंडल के गाइस देखो, इसके लिए तो ओपन है पूरा, लेकिन यहाँ पे हैंडल आ रहा है मेरी छाती पे ही, और पूरी छाती पे मेरा हैंडल धरा जा रहा है, तो कम्बल कैसे उड़ा जाएगा? मैं तो जैकेट पहनूँ यार, जैकेट को लगने वाली है। मेरे ठंड रहेगी, ठंड पैरों में ठंड लग रही है बहुत ज़्यादा। अच्छा चलो गाइस अभी कम्बल ओढ़ते हैं, जो भी होगा देखा जाएगा यार। काफ़ी देर फोन चलाया हमने, काफ़ी देर, और बहुत देर को सो गए, काफ़ी देर चला गया, टाइम रखा बहुत ज़्यादा, 4 बजे सो गया, तो सो गया भाई भी, मैं भी सोता है। मिलते हैं सुबह गाइस, या रात में कुछ नहीं करता, मिलते हैं बाकी। गुड नाइट गाइस, गुड नाइट।
भोलेनाथ तो सोया पड़ा हुआ है, इसको तो पता ही नहीं कुछ भी। आ रही थी से कौन सा आवाज आ रही थी? ये क्या है भाई, यहाँ पे कुछ है? ओके, यहाँ पे कुछ कमरा सा बना हुआ, पता नहीं किस चीज़ की है क्या? ये नींद सो गया था यार मैं, किसकी सुनाई दी है इनका गुड नाइट। तो गुड मॉर्निंग गाइस, मॉर्निंग हो चुके भाई। और देखो भाई, भाई उठ गए। गुड मॉर्निंग ब्रो। गुड मॉर्निंग भाई, कैसी नींद आई रात? नींद देखो गाड़ी में तो जैसी आनी वैसी आनी चाहिए थी। हाँ, दिक्कत तो होती है। क्या क्या दिक्कत हुई? एक तो पैर सीधे नहीं हो रहे और सबसे बड़ी प्रॉब्लम बार बार आवाज आ रही थी, पता नहीं कहाँ से आ रही थी ज्यादा। रात तुझे भी आवाज आ रही? हाँ। जब मुझे आवाज आई थी जब तुम सोई पड़े थे। हाँ। और पता नहीं ऐसा जैसे कोई मुझे मतलब हमें आवाज मारा, बुला रहा कोई किसी कोई बुला रहा हो, है नहीं? और मुझे बार बार नींद भी नहीं आ रही थी इसी वजह से। लेकिन शुरू में तो तुम सो गए थे यार। नींद आ रही थी, क्या करें, फिर बाद में अचानक आवाज आने लगी और दिक्कत हो रही थी ज्यादा, फिर पैर भी नहीं फैल रहे थे, तो प्रॉब्लम तो ज्यादा ही हो रही तो थी। गाइस देखो यार, ऐसे कम्बल ओढ़े पड़े थे हम, और हमारे पैर देखो ऐसे ऐसे मुड़ रहे थे नीचे। अब मेरे पैर देखो यार, वो देखना। अब बताओ कैसे होगा स्टीयरिंग के नीचे मेरे पैर, अब कैसे होगा, कैसे सोते यार। रात बिल्कुल भी नींद नहीं आई, हालत ख़राब थी। और बारिश पता नहीं कब बंद हुई, सुबह 4 बजे 4:30 बजे बंद हुई थी। बारिश पूरी रात पड़ी है, और खाना जो हमारा था बचा हुआ वही खाया था। और हालत ख़राब तो हुई यार गाड़ी में। अब भी शरीर ऐसा हो रहा है कि पूरा टूटा हुआ है शरीर, ऐसा लग रहा है कि सो जाए यार। कहाँ कैसे गाड़ी चलेगी, चलाएंगे गाड़ी तो, लेकिन आपको यार बाहर का माहौल दिखाता हूँ, सीन कहाँ पे हम रुके थे यार। चलो जी देखो, कुछ ऐसा माहौल था गाइस। रात जब 8:30 बजे हम आए थे तो हमें थोड़ी सी लोकेशन ये दिखी, मैंने गाड़ी ला के सीधी यहीं बढ़ा दी कि भाई अब कहीं नहीं जाएंगे, यहीं रुकेंगे। क्योंकि गाइस 8:30 हो रहे थे और बारिश पड़ी थी लगातार। लोकेशन कहाँ ढूंढते, खाना हमारे पास थोड़ा बहुत था बना हुआ, वही हम दोनों ने खाया। बाकी ये कुछ है शायद, पता नहीं क्या था क्या नहीं, भगवान जाने। आवाज़ आ रही थी, यहाँ से आ रही थी कि यहाँ से आ रही थी पता नहीं। और व्यू देखो यार, ओए होए होए होए, ये सामने कुछ गांव से पड़ा हुआ है, 2-4 घर से दिख रहे हैं यहाँ पे। रात नहीं दिख रहे थे, शायद एक आध लाइट सी तो जल रही थी, पता नहीं थी अब कहते क्या थे। और ये व्यू भाई, ओ हो। और यहाँ देखो भाई कितनी तेज़ पानी आ रहा है यार, ओ हो, ये देखो यार कितनी तेज़ पानी आ रहा है। ये ऊपर से ग्लेशियर का पानी आ रहा है बह के, रोड के नीचे से निकल कर, और इस रिवर में बह रहा है। और ये भी रिवर क्या है, ग्लेशियर का पानी आ रहा है इस रिवर में भी। और ये देखो यार यहाँ के नज़ारे मॉर्निंग के, ओ हो, क्या बात है। तो गाइस हमारा जो चैलेंज था गाड़ी में सोने का, वो तो यार हो गया, और सोए भी। लेकिन सोए क्या यार, पता है हमें हमारी हालत कैसी हुई थी। अब भी देख रहा हूँ आँखें लाल हो रही होंगी भाई, सो नहीं पाए। और टेंट हमारा खुल जाता, अगर बारिश नहीं होती ना हम टेंट खोल लेते यार यहीं पे ही। लेकिन कोई नहीं, चलो जो भी होता है ठीक है। हवा बहुत ठंडी ठंडी चल रही है, हालत ख़राब है अंदर ही अंदर। तो चलिए भाई, वीडियो कैसी लगी भाई, अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दे। क्योंकि फर्स्ट टाइम मैंने कार में
मतलब चैलेंज लिया था कि कार में ही सोएंगे। सोने में बड़ा इजीली था, अगर पीछे सामान नहीं होता ना, बड़ा पीछे सीट करके आराम से सो जाते, बट पीछे सामान लोडेड था पूरा यार, पूरी गाड़ी लोडेड है, आपने देखी थी पूरी गाड़ी लोडेड है, तो सोने का तो मतलब ही नहीं बन पाया। चलो चलते हैं आगे, एक साइड निकलेंगे। वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक से सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, अगले ब्लॉग्स में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर, बाय।